अर्थक्वेक एक नेचुरल डिजास्टर है। गाइस, ये तो आपको पता ही होगा कि हमारे जोन में 2 से 3 डिग्री मैग्नीट्यूड तक आता है और हम इसे आसानी से झेल जाते हैं। गाइस, क्या आपको पता है यदि 7 से 8 डिग्री मैग्नीट्यूड तक अर्थक्वेक आए तो क्या होगा? तो चलिए इसके पीछे की फैक्ट जानते हैं। यदि 7 से 8 डिग्री मैग्नीट्यूड तक अर्थक्वेक आए तो नीचे का पानी ऊपर आ जाएगा। इट मीन्स धरती के नीचे की चीज ऊपर आ जाएगी, जो कि 15 जनवरी 1934 में 8 डिग्री मैग्नीट्यूड तक आया था, जिसमें मुंगेर टू मुजफ्फरपुर